हेलो दोस्तों, नमस्ते। जयश्री किचन कुकिंग में फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं सर्दी खांसी जुकाम के लिए दवाई बनाने जा रही हूँ। तो ये दवाई जो है 5 चीज़ों से बनाया जाता है। तो ये दवाई आप दिन भर में 3 बार सेवन कर सकते हैं। अगर किसी को ज़्यादा खांसी सूखा खांसी होता है तो वो 4 बार भी ले सकते हैं। नहीं तो नॉर्मल खांसी जिसको होता है, सूखा खांसी या कफ, छाती में दर्द, अगर कुछ भी इस टाइप का प्रॉब्लम हो तो ये 1 चम्मच, वो भी छोटा वाले चम्मच से, चाय वाले चम्मच से 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच रात में आप ले लीजिए और सुसुम पानी पी लीजिए। आप 4 दिन ये दवाई खा के देखिए तो आपको पता चल जाएगा कितना आरामदायक ये दवाई होता है। तो ये दवाई आप ज़रूर बना के घर में रखिए, तो ये लंबा समय तक चलेगा। तो 15-20 दिन का मैं दवाई बना रही हूँ। तो चलिए इसे मैं बनाने का तरीका दिखाती हूँ आप लोग को। तो सबसे पहले मैं अदरक ले ली हूँ। 300 ग्राम अदरक ली हूँ। इसे अच्छे से छीलती हूँ, धोकर कपड़ा से इसे पोंछ ली हूँ ताकि इसमें पानी ना रहे। उसके बाद काली मिर्च ली हूँ 2.5 चम्मच, इलायची ली हूँ, छोटी वाली इलायची ली हूँ। तो इलायची के छिलका नहीं डालना है, छिलका मैं हटा ली हूँ। लगभग 15 इलायची ली हूँ और इलायची के दाने ली हूँ। अजवाइन ली हूँ, तो 3 चम्मच अजवाइन ली हूँ भरकर। तो देखिए 4 सामान हो गया है। अब एक लास्ट में ये काला नमक ली हूँ, तो ये भी दवाई में पड़ना चाहिए। तो स्वाद अनुसार नमक डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो ये देखिए जितना लेगा उतना मैं डालूँगी दवाई में। तो अब मैं दवाई जो बनाऊँगी ये गुड़ में बनाऊँगी। तो गुड़ ली हूँ मैं लगभग 400 ग्राम। तो सभी चीज़ों से दवाई बहुत ही अच्छा बनता है। मैं इसे आजमाई हूँ, खा कर भी देखी हूँ। मुझे भी बहुत सर्दी जुकाम था तो मैं ये दवाई बना के 4 दिन ही खाई, मुझे बहुत ही राहत मिला है। तो अब देखिए मैं इस इलायची को मैं कूट लेती हूँ। तो इलायची कूट कर मैं निकाल लेती हूँ। काली मिर्च को कूट लूँगी। तो काली मिर्च को बारीक कूट लेना है, दरदरा, ज़्यादा मोटा नहीं रहे। तो देखिए इसी तरह काली मिर्च को कूट कर निकाल लेती हूँ बॉल में। अब अदरक को मैं कूटूंगी। आप चाहे तो अदरक को कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इसे भी अच्छे से कूट ली हूँ अदरक को। अब इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं गैस ऑन कर लेती हूँ, कढ़ाई को गरम कर लेती हूँ। तो अब देखिए मैं थोड़ा सा मात्रा पानी डालूँगी। तो ये चाय वाले कप है, इससे 1/4 मैं पानी डाली हूँ। क्योंकि गुड़ जो है वो कढ़ाई में चिपके नहीं, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा मात्रा में इसमें पानी डाली हूँ। अब देखिए सभी गुड़ को मैं इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से इसे मिला लेती हूँ। तो ध्यान रहे गुड़ का चाशनी नहीं बनाना है। तो ये इसका तरीका देख लीजिए, ये पतला ही रहना चाहिए। तो अब मैं इसमें अदरक डाल देती हूँ। तो अब देखिए अदरक का भी पानी छोड़ देता है, तो थोड़ा सा पतला हो गया है। तो इसे और जलाना है। तो इसके बाद मैं गोलकी डाली हूँ, अजवाइन डाली हूँ, इलायची डाली हूँ और काला नमक थोड़ा सा डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, एकदम ज़रा सा। तो अब इसे सभी चीज़ें को मैं मिला देती हूँ इस गुड़ में। और अदरक का पानी भी मुझे जलाना है, तो थोड़ा सा मैं गाढ़ा और कर लेती हूँ। तो ये देखिए तार नहीं बना है, तो समझ जाइए ये परफेक्ट है, अच्छे से ये दवाई बन गया है। बस ध्यान रहे जो चाशनी ज़्यादा नहीं हो, तार नहीं बनना चाहिए, बस गीला ही रहना चाहिए। तो इसी तरह ये गीला बन के तैयार है। अब इसे मैं थोड़ा सा ठंडा लेती हूँ। अब देखिए गैस बंद करके इसे मैं ठंडा लेती हूँ।
और इसे एक जार के बोतल में, चाहे शीशा वाले छोटे से बोतल में इसे आप रखिए और इसे आप 2 टाइम ज़रूर लीजिए, सुबह और रात में, छोटे वाले चम्मच से। आप 10 साल के बच्चे को भी आप ये दवाई खिला सकते हैं, लेकिन 10 साल के कम वाले बच्चे को मत खिलाइएगा। तो ये देखिए, इसे मैं जार में भर देती हूँ और इसे 15-20 दिन तक मैं चलाऊंगी। उसके बाद ख़त्म हो गया, फिर सर्दी खांसी होगा तो आप ये दवाई बना लीजिए। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल जयश्री किचन क्वीन को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।